जैसे ही ये मछली तेजी से आकर पत्थर से टकराती है तो चारों तरफ खूनम खच्चर हो जाता है और देखकर मजा ही आ जाता है। लेकिन एक्चुअल में ये ब्लड नहीं है। दरअसल ये मछली है बोनी स्पर्म वेल, जो नॉर्मल स्पर्म वेल के मुकाबले पौई सी होती है। और इसके पीछे है इसका जानी दुश्मन समंदरी शेर सी लायन, जिससे बचकर भागते हुए ये पत्थर से टकरा जाती है। और ये सुर्ख लाल खून नहीं बल्कि इंक है, जिसे ये अपने अंदर से रिलीज करती है और 11 लीटर तक रिलीज कर सकती है, जो कि शिकारी को पागल बनाकर उससे बचकर भागने का तरीका है।